अस्सलाम वालेकुम। आज की जो हमारी वीडियो है एचपी ब्रांड न्यू कीबोर्ड के हवाले से गेमिंग कीबोर्ड है। इसका मॉडल मैं आपको बता देता हूँ, एचपी पवेलियन गेमिंग के 500 के नाम से इसका मॉडल है और ये आरजीबी के साथ है, फुली मैकेनिकल है। और इसके अलावा जो इसके फ़ीचर हैं मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। इसका जो फर्स्ट फ़ीचर है की के हवाले से वो है रेड मैकेनिकल स्विचेस इंटरप्ट मैकेनिकल रोच के साथ। मेन इसके जो की होती है उसके नीचे जो कंट्रोलर लगा होता है वो फुली मैकेनिकल है इसमें। जो सेकंड इसका ऑप्शन है एंटी घोस्टिंग विद फंक्शन की कंट्रोलर। मीन फुल मल्टीमीडिया, आप इसको मीडिया प्लेयर पर यूज़ कर रहे हैं, कोई मूवी देख रहे हैं, डायरेक्टली उसको प्ले पुश वॉल्यूम कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। जो नेक्स्ट है कंट्रोल ट्रैक्स, वो भी इसी से रिलेटेड है। फंक्शन की के साथ आप इसको हर फंक्शन म्यूट वॉल्यूम कंट्रोल ओवरऑल पेज अप पेज डाउन ओवरऑल जो नॉर्मल एक फंक्शन होता है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसकी आरजीबी किस तरह वर्किंग कर सकते हैं, इसकी कंट्रोल की किस तरह है, ये अभी मैं आपको मज़ीद आगे चल के बता देता हूँ। और इसकी आरजीबी भी अभी आपको लाइट ऑफ करके शो करा देता हूँ। जी, जो फर्स्ट फीचर मैं आपको बता रहा था रेड मैकेनिकल स्विच, ये आप देखें, ये फुली मैकेनिकल है। ये आप क्लिक भी करेंगे आपको आइडिया हो जाएगा। इसके बाद जो सेकंड फीचर आ रहा था हमारा फंक्शन की के लिए, ये नॉर्मल कीबोर्ड में जो डेस्कटॉप का कीबोर्ड होता है उसके अंदर ये फंक्शन की अवेलेबल नहीं होती, लेकिन ये फुली मैकेनिकल है और फुल गेमिंग कीबोर्ड है। इसके अंदर ये ऑप्शनल है, इससे आप आरजीबी कंट्रोलर भी कर सकते हैं। और ये कीज़ के ऊपर आप देख रहे हैं ये छोटे से मार्क बने हुए हैं, वॉल्यूम ट्रैक अप ट्रैक डाउन ओवरऑल स्टॉप प्ले, ये फुली मल्टीमीडिया कंट्रोलर है। नेक्स्ट अभी मैं आपको इसकी आरजीबी कंट्रोल किस तरह होती है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी हमने कनेक्ट किए हैं, ये अभी लाइट ऑन में ही मैं आपको बता देता हूँ, ये हमने कनेक्ट किए हैं ओवरऑल कीबोर्ड। ये सिर्फ आपके लिए अनबॉक्स किया है और इसको इसके जो फंक्शन है वो आपको शो ऑफ कराने के लिए ये अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी फंक्शन की कंट्रोल जो हो रही है ये आपको आइडिया हो रहा है। अभी लाइट ऑफ करके भी ना इसकी मैं आरजीबी आपको चेक करा देता हूँ। लाइट ऑफ कर दिया और ये अभी देखें ओवरऑल हमने कीबोर्ड कनेक्ट किया है, आरजीबी के साथ है। अभी मैं इसको कंट्रोल करके भी आपको शो कराता हूँ। ये देखें, ये फंक्शन विद F9, ये ऑफ भी कर सकते हैं आप इसको और ये कंट्रोल कर रहे हैं फंक्शन के साथ। ये देखें, ये HP के जेन 1 कीबोर्ड है, पवेलियन K500 के, और ये RGB है। जी, अभी मैंने आपको ये कीबोर्ड ओपन करके अनबॉक्स करके इसकी आरजीबी, इसके फंक्शन, ओवरऑल जो फीचर हैं उसका कंप्लीट आपके साथ डिटेल शेयर किया। अब हम आ जाते हैं इसके प्राइस पर। प्राइस इसकी अगर आप नॉर्मल भी मार्केट में देखते हैं, कोई आप परचेज़ करने जाते हैं कीबोर्ड जो फुल मैकेनिकल हो जिस तरह ये है, तो वो स्टार्टिंग ही उनकी कम से कम 5000 से प्लस ही होती है। लेकिन इसकी स्पेशल ऑफ़र है, हम आपको ये प्राइस इसकी ऑफ़र करा रहे हैं 3000 में। ये एचपी ब्रांड न्यू जेन 1 ओरिजिनल एचपी का के पवेलियन K500 इसका मॉडल है और फुली मैकेनिकल फुली आरजीबी गेमिंग कीबोर्ड है। इसकी प्राइस हम आपको ऑफर करा रहे हैं 3000 रुपीज़। इस प्रोडक्ट को परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर जो नंबर शो हो रहा है उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या इसके अलावा हमारी साइट भी विज़िट कर सकते हैं shakirtrader.pk, या उसके अलावा भी आप हमारा स्टोर भी विज़िट कर सकते हैं ब्लू एरिया में शाकिर ट्रेडर। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।